देख लेना है स्ट्रेट है या नहीं। मार्क लगा लेना है। जहाँ पे हमने मार्क किया था वहीं पे लगा देना है। नीचे से सपोर्ट दे दिया है। ये 100 mm के व्हील है, इसको मैं रियर में लगाने वाला हूँ प्लेन के। और ये 3D प्रिंटेड है, इसको मैं इसमें लगा के ग्लू लगा दूंगा, क्योंकि वायर लैंडिंग गियर का बहुत पतला है और ये बहुत ज़्यादा है, बड़ा है। इसको मैं यहाँ पे लगा देने वाला हूँ। तो इसमें हल्का सा फ्लेक्स क्विक लगा दूंगा। ये दोनों रेडी हो गए। ये काफ़ी अच्छा काम करता है और सस्ते में आता है फ्लेक्स क्विक। ये फ्रंट का लैंडिंग गियर सेटअप है। ये 3D प्रिंटेड पार्ट है, इसको इसमें लगा देना है। और ये अगर आपको चाहिए तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको अपना नंबर दे दूंगा। यहाँ फिर इसको ऐसे लगा देना है, ऐसे लगा के ये वाला फ्री रहेगा और ये यहाँ पर इसमें बैठ जाएगा और ये वाला इसमें टाइट होना चाहिए। इसको घुमाने पर लैंडिंग गियर ऐसे मूवमेंट करेगा। इसको सेटअप कर लेना है। ऊपर वाला फिक्स होना चाहिए, फ्लेक्स क्विक लगा देना है थोड़ा सा। ये 3D प्रिंटेड सर्वो माउंट। अगर आपको सर्वो में ग्लू नहीं लगाना है ऐसे, तो आप इसको लगा के सर्वो के बोल्ट से इसको ऊपर टाइट कर सकते हैं। तो ग्लू आपको सर्वो में नहीं लगाना पड़ेगा। ये छोटे स्क्रू हैं, 9 ग्राम के साथ आते ही हैं इनको माउंट करने के लिए। अगर आपको ग्लू नहीं लगाना तो ऐसे 3D प्रिंटेड माउंट आपको मिल जाएंगे। मैं आपको अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ऑर्डर कर सकते हैं।